स्पॉन्ज टेक्निकली एक एनिमल है, लेकिन उसके पास ना ब्रेन, ना नर्व्स, ना मसल्स, और फिर भी वो सरवाइव कर रहा है हाफ अ बिलियन ईयर से। स्पॉन्जेस के साथ एक इंसेन एक्सपेरिमेंट हुआ था। साइंटिस्ट ने एक स्पॉन्ज को ब्लेंडर में तोड़ दिया, मतलब उसके सारे सेल्स कंप्लीटली सेपरेट हो गए। लेकिन कुछ टाइम बाद वो सेल्स फिर से एक दूसरे को पहचान कर दोबारा एक कंप्लीट स्पॉन्ज बन गए। मतलब टेक्निकली अगर आप स्पॉन्ज को सेल्स तक तोड़ दो तो भी वो खुद को दोबारा असेंबल कर सकता है। बाकी एनिमल्स के लिए ये चीज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, बट रिसेंटली साइंटिस्ट ने कुछ एशियन रॉक्स एनालाइज किए तो पता चला कि स्पॉन्ज की हिस्ट्री बहुत ज्यादा पुरानी है। जितना हम सोच रहे थे उससे भी ज्यादा। उसको अच्छे से जानने के लिए मेरी दूसरी वीडियो देख सकते हो।